हे गाइस, तो सबसे पहले हमें इन दोनों क्ले को मिक्स करना होता है। एंड आज जैसे कि मैं बनाने वाली हूँ एक फ्रूट बास्केट। तो सबसे पहले बास्केट के लिए मैंने ये दो पतले पतले से वायर टाइप के बना दिए हैं। एंड इसको कुछ ऐसे करके रोल करना है ताकि ये बिल्कुल चिपक जाए। एंड बास्केट बनाने में काफ़ी हेल्प होगी इससे। मैं आपको भी दिखाऊंगी कि मैंने कैसे बनाई है। इसको अच्छे से रोल करके उसके बाद यहाँ पे मैंने फेविकोल लगा दिया है क्योंकि इससे बहुत अच्छे से पेस्ट हो जाएगा। अब मैं धीरे धीरे से इसको यहाँ पे लगाने की कोशिश कर रही हूँ ताकि बहुत अच्छा सा शेप आ जाए। देन हमें कट करना है जहाँ पर हमारा ये फिनिश हो रहा है। ऐसे ही हमने दोबारा से सेम चेन बनाई है क्ले की। एंड मैं इसमें ऐड करती जा रही हूँ। हमारी बास्केट कंप्लीट हो चुकी है। एंड यहाँ पे मैं बना रही हूँ एक बनाना।